अगर जल्दी जल्दी में कुछ टेस्टी सा बनाना है तो आप क्या बनाते हो? मैं तो ये बनाता हूँ। तो 5 से 6 उबले हुए आलू को मैश करके मैं डाल दे रहा हूँ 4 बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर, थोड़ा सा नमक और काली मिर्च पाउडर, और साथ में थोड़ा सा हरी धनिया भी डाल दिया है। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप चावल के आटे का भी यूज कर सकते हो। फिर इसे मिक्स करके हाथों में लगा लिया थोड़ा सा पानी, क्योंकि ये जो मिक्सचर है ना हाथों से चिपके नहीं। पानी नहीं तो आप तेल भी हाथों में लगा सकते हो। फिर लड्डू जैसा बनाने के बाद इसे डाल देंगे गर्मा गर्म तेल में। तेल एकदम ज्यादा भी गर्म नहीं होना चाहिए और गैस का फ्लेम हमें मीडियम पे ही रखना है। फिर इसे इस तरह से फ्राई कर लेंगे। और अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर